श्री कृष्ण, राधे राधे। मैंने किया है ब्लॉग चालू 8:07 पे। मैं बना रही हूँ ब्लॉग और मेरे ब्लॉग में बने रहे ना। हम जा रहेंगे सबरो काम ये होएगो, सबरो काम ये देखो कैसे ही करती है। जा रहेंगे बाहर छत पे, हम जा रहेंगे, जा रहे छत पे। जो कृष्णा जा रहेंगे पढ़न। कृष्णा की मम्मी पूछे का कौन जा रहे, कृष्णा रोए रहे। कृष्णा पढ़ने गए हैं, कृष्णा की मम्मी ले जा रही, भाभी रेद रेद के ले जा रही। पढ़न नहीं जा रहा है वो, पढ़न नहीं जा रहा होता तो सो रोत भाव जा रहे बहुत गली भीड़ लगी भी। देखो गई कृष्णा की मम्मी छोड़ा, देखो लगी कितनी भीड़ लगी है। बातें हो रही कुछ, मेरे पापा यहाँ बैठे आते थे, अब हम बैठ जा रहे। सूरज भगवान करे आए कम कम दिखाए रहे। अब बना लगी है मेरे सुबह ब्लॉग और मेरे ब्लॉग में बने रहे ना। और आलू संदरिया आलू संदरिया हैंगे, मठा के आलू आज बनेंगे। आज मेरे गाँव में दीते हो रहेंगी। आज यहाँ लड़ुआ बटे बोले वो नाम का है वो सुबह सारांश कह रहे लड़ुआ बटेंगे आज इसलिए बहुत दिन मठा के आलू बने, जो दिन मठा के आलू मुझे हम भी अठाई देख रही हूँ। आज बिन के घर लड़ुआ बटेंगे, सारांश के घर है। और आज लड़ुआ खास सारांश के घर है। हम दिखाइए आज सारांश को जवाली ब्लॉक में अपने में। और मेरी भाभी लगती होंगी। सो उनके घर लड़ुआ बटे बहुत मजा आया, वो पीते हुए। और हम अपने हाथ ले जाएंगे बूफर, देखो डांस बूफर में चार्ज रहा ले जाए, नहीं तो नहीं बात एक ढोलक पर रहते हैं। हम अपना ब्लॉग अच्छे बने, आज का ब्लॉग बहुत ही अच्छा होगा, तुम देखिए। मेरे बाबा मेरे भर आएंगे और भाभी मेरी बनाए रही खाना। बिन के घर है सारांश के घर है लड़ुआ बटेंगे। जाम लगा जाते थे 9 बजे सूम गई है। और मेरी भाभी देख देख के हंस रही है। वो तो भैया की भाभी है बहू। मेरे तो लोग खतरा है मेरे को, मेरे 4 को है 5 ही को है मेरे बस। और पूरा देखो कैसे गुड़ी मुड़ी दे। अब जा रहेंगे हम नीचे। अब हम जा रहे हैं नीचे, बे तैयार हो लगे कृष्णा दिव्या स्कूल के लाए। और हम जा रहेंगे नीचे। अब मैं छोटी छोटी एक सिवान में चप्पल वो फेंकी हैगी बापे टीन पे। मैं टीन पे बैठू चप्पल नहीं तारी संजा फेंक देती हमरो और लगे तो नहीं चप्पल हनाओ तो एक दिव्या ने तो कतई नहीं हनाओ हैगो, जो मोटरसाइकिल पीछे दुखी हैगी। और देख हम पापा कहीं ना कहीं पापा और देख सजी तो स्कूल तेरे फोन करें जाके, जो स्कूल में पढ़न तो आते नहीं हैगी। स्कूल में रोज पढ़ा ना और जो कृष्णा नच रहा है जब दिव्या कतई ना कि नियत कतई कतई ना एक दिन ना एक दिन में नीचे टमाटर के पेड़ लगे जे बैठे खाते थे हमने बनाए थे। जो कुत्ता रोटी दाब लिया कौन थे जो रघु जी को रोटी दाब ले जो कहूँगी सारांश के हत्ते लेगो। वे देख रही है कि ठाड़े के तेरी रोटी लेगा कुत्ता रोटी जी। मेरे टमाटर लगे बहुत टमाटर लगे, कुत्ता लेगा भोरे सारांश की रोटी। सारांश की कुत्ता लेगा रोटी सेवा। जारन चौतरा जारन जा रहे हैं। और मेरे जो पड़ा हुआ बीमार है, बीमार नहीं है वो, अब पॉइंट की वजह से नहीं चल पाता। और हम बना रहेंगे ब्लॉग। अब हम जा रहेंगे काम करेंगे जो जारन जा रहेंगे चौतरा बाड़ू बुदारू है वो। और वह मेरी भैंस बंधी है जी कृष्णा को छुप बात कर रहे हैं कोई ठाड़ू है। हाँ सो हाँ का बता। हाँ।
तो अब हम बनवाए तुम मैं अब हम जा रहेंगे ब्लॉग आराम कर। अब हम जा रहेंगे और जा रहे के बाद हमको आप लोगों को ब्लॉग दिखाई और मैं वही है कि पोहे इनको चारों सौंपनी खा रहेंगे मेरे पोहे। मैं पता नहीं कब खाए रहेंगे। हम जा रहेंगे बाहर जिस बात जा रहे हैं हम जा रहे हमें वो कट जान दे। हम जा रहेंगे बाहर। हम जा रहे बोल नहीं बात उधर से जाओ। हम जा रहे मेरे जा रहे जान नहीं दो अब हम और से जा रहे बवाल करते हैं। हम आ जाएंगे जाओ और ही घर जाके आए रे मम्मी आए रे जब रुसियत कर रही है तब निकाल ठंडे खत्म। मुझे कुतिया दूध पे बाहरी दिखी है पिल्ला को देख बाहरी कुतिया है मम्मी है पिल्ला ये दीदी और जगह खिला रही है कि मैं खिला किसी ने खिलाए लेवा बेचारी को तो कहीं देती करे खिलाओ है। और मेरी एक पड़िया बंदी है कि बाहर बे बड़े बब्बा बैठे होंगे और जगह खिली लेंगे मूंगफली ले ले जी हम मूंगफली खा रहे हम खा चुके। अब जा रहेंगे ऊपर भी मम्मी बुला रही होंगी। अब जा रहेंगे ऊपर। अब हम जा रहे जीनर पे तो ऊपर जाते का है ऊपर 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 ही बनी रहा है। मेरी छत पे तो चुरैया है कितनी चुरैया है। मेरी मम्मी ऊपर तक चुप कर रही है गैस पे खाना सब्जी बना रही मुझे बुरी सियाम दूध धरो अब कौन है पियो ने बेमा कुछ गोबर जा रहेंगे मेरी रोटी में गोबर जा कर और मेरे घर सब्जी बन रही है कि आज मम्मी मेथी आलू आज बने मेथी आलू मेरे घर और आलू कंडा मेरे पतली धरे जोरी मेरे कंडा धरे हैं वे मेरी सेवा दीदी ठाड़ी दीदी आई नहीं देखो आए दे वे मेरी सेवा दीदी हैं जब बेटा जा रही है बेटा ये देख जब बेटा जा रही है हम नहीं रहेंगे ब्लॉक मेरे ये ट्रक रहा हम दे रहेंगे नीचे जरे नीचे है पिल्ला पिल्ला देखो पिल्ला मेरे और द्वारे रही है द्वारे पिल्ला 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 मेरे पिल्ला जी देख रहे हैं अब लाड़ो दीदी निकल आएंगे और हम बनाए रहेंगे ब्लॉक हम बनाए रहेंगे जिन लोगों की कुछ पंचायत लगी है जो कुछ किसने खिलाए ले भाई वो जोन भी घर में पिल्ला ही पिल्ला आएंगे देखो मैं गिर जाऊंगा से और ये लाड़ो जा रही हैंगी अपने घेरा था जिस भैया और ये पता नहीं कौन फारसी बोलती हैं ये ठाड़ी हैंगी अब लाड़ो मेरी हैंगी और हम बनाए रहेंगे ब्लॉक मौसी ने करी मुंडी तो मौसी कड़े आएंगी वहां जाओ कलो कौन नाम ठाड़ी होनी जे कछु टाटा लगे हैं जे जानवी और कृष्णा बोलो जो मैं पिल्ला देख कितनी टमोसी घर जानवी करते आज जी देख ये लाड़ो बैठी हैं बूढ़े दो करंत बब्बन तो बैठी दद्दन से बातें कर रही हैं कछु और बनाए रहेंगे ब्लॉग और जी आएंगी मेरी मौसी आएंगी और हम जा रहेंगे भीतर और बना रहेंगे ब्लॉग और तुम भी लोग सही हो या और हम भी सही होंगे और मेरी बढ़िया खा चुकी है चारों और हम बनाए रहे थे ब्लॉग और अब ब्लॉग हम बंद कर रहे हैं मेरे पोए खा चुके हैं चारों और हम जा रहे हैं जिन्हें धुआं हम धोएंगे हमारा ब्लॉग किसना बनाएंगे हम धोए भैंस अब जा रहे हम धुआं मम्मी ढील रही है पड़िया पड़िया पलाए रही है भैंस को अबे हम धोएंगे धो रहेंगे भैंस हम भैंस या धोने जाए आ जाएंगे रोज हम ही धुआ जवाई को अब धुआं लगेंगे हम फ्रेंड भैंस को चुके हैंगे भैंस को और पड़ा वो ढिलो है वो हम जा रहे हैं बाहर भैंस धोई धरी है कि दूध में धरो है वो
अब हम जा रहे हैं अबे हम डेयरी पे देन जाइए तो चंदा दियो बनाए रहेंगे ब्लॉग जो जीवा लल्ला बैठी और हम बनाए रहेंगे ब्लॉग दिव्या और तुम दिव्या जो कृष्णा घूम रहेंगे जो कुतिया खाई थी रोटी एबिन की सारांश की रोटी कुतिया खाई है ये पूरी लेगी है और तुम दिव्या जमान नहीं करे कतई पागल है पागल से तो लगत रहेगी है इतनी पूरी चट्टी पर पागल से काम नहीं छोड़ तो हम बनाए रहेंगे ब्लॉग और जो मेरे कृष्णा ठाड़ो है वो हम आएंगे जवाले घर और जो मेरे बब्बा कपड़ा धरेंगे और दद्दा थोड़ी मेरे बब्बा है ये मेरी भाभी आ रही ये रात जा रही है पर मेरी पढ़िया लगी अब जा रहे भीतर रहेंगे ब्लॉग अपने बाहर को बनाएंगे भीतर आ जाएंगे मम्मी पढ़न को ले जा रही भीतर भीतर ले जा रही जाएंगे जो बहुत कमजोर है को पढ़ा बहुत ही कमजोर है जो पढ़ा भीतर नहीं जाए पाते है तो मजे ढकेल के ले जाती मम्मी करे मेरी और हम बना रहे ब्लॉग तो गाइस अब बना रहेंगे ब्लॉग और मेरे कुछ ना बना लगेंगे तो और हम आज मेरे छोटो ब्लॉग बनो है वो आज मेरे घर बने थे मिठा के आलू अब संध्या के बनेंगी क्या बनो मेथी आलू बनेंगे और आज मेरे ब्लॉग छोटो हुएगो क्या हमारे आज हम काम में लगे रहे थे सफाई भाई थी घर की और हम रोटी रोटी खाने जा रहेंगे दूध दिन जा रहेंगे तो लाइक कमेंट शेयर